बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम टू बैक माय न्यू रेसिपी। आज हम बहुत मज़ेदार सी आसान सी रेसिपी लेके आए हैं और इसको बनाना नहायत आसान है। आप इसको, जो मेरी बच्चियाँ न्यू बिगनर्स हैं सीखने वाली, उनके लिए स्नैक्स की बहुत अच्छी और इजी रेसिपी है। बहुत आसानी से बन जाती है और शाम की चाय में, टी पार्टीज़ में, आप इसको बच्चों के लंच बॉक्सेस में, रमज़ान की रौनकों में, रमज़ान के दस्तरखान में इसको शामिल करें। बहुत मज़ेदार और आसान है। जो बच्चे बॉयल एग्स नहीं खाते उनको खिलाने का आसान तरीका है ये। इसके लिए जी मैंने 3 अदद बॉयल आलू लिए हैं, 4। आप इसकी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने उसको मैश कर लिया है और इसके बाद जी मैंने कुटी लाल मिर्च, नमक, सूखा धनिया, चाट मसाला और ऑरिगेनो पाउडर लिया है। आप कुटी लाल मिर्च को कम ज़्यादा कर सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं बच्चों के लिए। ये जी 2 अदद मैंने बॉयल एग्स लिए हैं, इसको मैंने श्रेड कर दिया है। साथ में एक दरमियाने साइज़ का प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्च हस्बे ज़रूरत, जितनी आपको क्वांटिटी कम ज़्यादा आपको पसंद है। और साथ में जी अब हमारे ये इंग्रेडिएंट्स रेडी हैं। अब हम इसको बाउल में डालते हैं। पहले बॉयल एग्स को, आलूओं को डाला है, फिर उसके बाद बॉयल एग्स को डाला है उसके बाउल में, और ड्राई इंग्रेडिएंट्स डाल के, और साथ में जी मैंने 2 चम्मच इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है। कॉर्नफ्लोर के साथ वो प्याज डाला है, हरी मिर्च, हरा धनिया, और ये जी सब इसके साथ डाल के, और इसके बाद जी मैंने 2 चम्मच इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है। कॉर्नफ्लोर के साथ इसकी बहुत अच्छी बाइंडिंग हो जाती है। और आप इसकी कम ज़्यादा क्वांटिटी अपने पोटैटो और बॉयल एग्स के साथ के हिसाब से बढ़ा सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। और ये जी हमारा मिक्सचर तैयार हो गया है। इसको अच्छी तरह मैंने मिक्स कर लिया है और अब हम इसकी स्लैरी तैयार करेंगे। एक मैदे में मैंने कुटी लाल मिर्च एक आधा कप तकरीबन लिया है, और साथ में नमक और चिकन पाउडर, साथ में जी इसके चाट मसाला, और चाट मसाला के बाद मैंने जी सूखा धनिया और साथ में कुछ अजवाइन ली है। इसको जी मैंने अच्छी सी स्लैरी सी बना ली है। पानी तकरीबन आधा कप तकरीबन पानी हमारा डला है, और ये मैंने बॉल की शक्ल में इस स्लैरी में से इसको पहले निकाला है। और देन अब इसको दोबारा हम जी अपने ब्रेड क्रम्स के कोटेड करेंगे। ब्रेड क्रम्स को अच्छी तरह कोट करके, और ये जी ब्रेड क्रम्स के इस फॉर्म में हम जब आती है, ये इसको लगाते हैं। हम इसको फ्रोज़न कर सकते हैं 1 मंथ के लिए एयर टाइट बैग में, या हम एक जार में भी कर सकते हैं, अपने कंटेनर्स में, उसके कंटेनर। अब ये जी हमारे फ्राइंग के लिए ज़बरदस्त से बॉल जा चुके हैं अपने कढ़ाई में, और ये गोल्डन होने पर मैंने इसको निकाल दिया है। फाइनल लुक मज़ेदार सी हमारे पोटैटो एग रोल्स की बॉल्स की, बहुत मज़ेदार। आप इसको रोल की शक्ल पे भी दे सकते हैं। मैंने बॉल की शक्ल में दिए हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। स्टार की शक्ल में दे दें, बहुत मज़ेदार बनता है। बिल्कुल आसान रेसिपीज़ हैं, और प्यारों के साथ, अपने के साथ शेयर करें। रमज़ान की रौनकों में इसको शामिल करें, और अपनी टी पार्टीज़ में, बच्चों के लंच बॉक्सेस में। बहुत आसान और क्विक बनने वाली रेसिपीज़ हैं, और बच्चों के लिए फुल इसमें एनर्जी है। और मेरा चैनल आपको अच्छा लगा हो, मेरे चैनल की रेसिपीज़ को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अपने प्यारों के साथ शेयर करें। अल्लाह आपका हाफ़िज़।